ताहेमा आमर छाती जाके जंत्रणा होचे कफ होचे श्वास रोग हो जाऊे मुझे अनेक श्वास रोग विषय अनेक गुड़े कथा भी कहीदे बासंग पत्र उपर कहीदे भेजी पत्र उपर भेजी फल उपर भी कहीदे देखन एटा होचे बारेज पीपल देखुले गछर ना है बारेज पीपल गछर ना हो बारेज पीपल जाके जदि छाती रे जंत्रणा ही कर जदि श्वास भल है नहीं पारुचे बोले आप बाटी देवे पत्र बाटी देवे आउ घी सहित मिसे करी आप चाटी चाटी खाईदे छाती जंत्रणा ही कर जाके कफ जनित ही कर श्वास बाहरी से आम से कफ जनित श्वास कफ जनित श्वास लगे परफेक्ट पूरा शीघ्र उपशम हे तार उपकारिता अच्छे तार ना हो बारिश पीपल ये बारिश पीपल पत्र के आपण सुखाई देवे चूर्ण करदे छानी के रखबे गाय घी ने गाय घी एक चमच रे तार अधा चमच बारस पीपल पत्र अधा चमच चूर्ण को मिसे कर चाटी चाटी खाइबे और तार ऊपर उषम पानी पीबे आज्ञा 3 दिन रे तार रिजल्ट अपन पाइबे रोगर उपशम हे किंतु निवेदन करुचे 45 दिन मेडिसिन खाइबे जड़ी बूटी खाइबे 45 दिन खाइले काଣା हेबा कि भविष्य रे आमे जदि वृद्ध हो जिमा अचल हे परमा केनी पचार ना क्या बुढ़ा बुढ़ी हेले भाग बुढ़ा गंदुची वर्जन अनेक लोक को आमे देखुछु से बुढ़ा बुढ़ी हेला के मात्र जेन नाती लगी आप धन अर्जी थे जेन नाती लगी जेन पुआ लगी आप घर गाड़ी देते से पुआर से नाती नहीं पचार केते दुखर कथा हो भाई से लगी आपण मान लगे बढ़िया कथा कही दे बारेज पीपल के नेबे और जेन गंजे खाई कर जेन बीड़ी खाई कर जेन सिगरेट खाई कर कफ पूरा छाती ऊपर रखी जंत्रणा भोग करुछन से भाई मन लगे एटा पूरा सहज उपाय सरल उपाय आपण नेबे पुड़े देवे भस्म करदे और गाय घी एक चमच रे मिसे करी चाटी चाटी खाइबे तार ऊपर उषम पानी पीबे निवेदन करुछे आज बारिश पीपल थिला बोली करी आपण मान के आमे वीडियो देलु निवेदन करुछे जे प्रत्येक लोग गोटे गोटे गछ रोपा ए गछ ना नहीं जानले चलबा हो किंतु गछ गोटे रोपमा जय हिंद जय भारत ओडिशा राज्य रो कलाहांडी जिला रो बजार धर्म नायक कहितली जय हिंद जय भारत ओडिशा राज्य रो कलाहांडी जिला धर्म नायक नमस्ते।